हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सभी? आई होप सभी ठीक ही होंगे। आज बहुत समय के बाद वापस मिल चुके हैं हम एक नए ब्लॉग के साथ। बहुत में लगभग 1 साल 8-9 महीने हो चुके हैं। इसके पीछे भी बहुत सारे रीज़न रहे हैं हमारे कि हम क्यों एक्टिव नहीं थे। तो आज हम एक नई सिटी में आ चुके हैं, चंबा छोड़ के आज हम सुंदरनगर में अपना ब्लॉग शुरू कर रहे हैं। सुंदरनगर में हम एक जगह है कुलारा महादेव करके, वहाँ जा रहे हैं। तो बाकी बताते हैं आपको कैसा है सफ़र हमारा, कौन कौन से साथी हैं हमारे साथ। आगे आपको स्टेडियम दोस्तों, मैंने अभी कुछ दिन पहले ही नई गाड़ी ली थी और जैगवार देख सकते हैं आप। ये है मेरी नई जैगवार। कुछ नहीं, बस कर्ण भाई के सहयोग से मिली हमारे को। गाड़ी जरूर खरीदी पर हवा भरना भूल चुके हैं, तभी यही खड़ी है। चलो मैं पंप लेके आता हूँ ना, मैकेनिक को बुलाते। दोस्तों, मिलाते हैं आपको अपने कुछ साथियों से। अभी पूरे साथी तो नहीं है हमारे अभी अवेलेबल, तो 2-4 है कुछ। तो उनमें सबसे पहले का नाम आता है रवि मेहरा। हेलो गाइस। रवि मेहता जी, ये है आपके जंजैहली से। उसके बाद है हमारे एक मित्र कौंडल जी, अंकिता कौंडल। और साथ में है, कौन है आप? कौन है तुम? साथियों, ये है क्या नाम है इसका नाम क्या? इसका नाम है जी वेनिका जी। और ये अपनी से घोर से है, अपने पहाड़ी भाई है। और साथ में हमारे रैपर द रैपर करण, क्या नाम है भाई? करण जी। ये कुछ दोस्त है। आज साथ में है, हम जा रहे हैं। और भी है, वो अभी आ रहे हैं। पता आपको कुछ लेट लतीफ होते हैं, वो उन्हीं की कैटेगरी में आते हैं। वो आएंगे आराम से। हमने अपना जो सफ़र है शुरू कर दिया है आगे चलने का। तो अभी सफ़र बहुत लंबा है, बहुत दूर जाना है हमने, बहुत दूर। तो क्या बोले, लगभग 1.5-2 घंटे की ट्रैकिंग हो रहेगी हमारी। और अभी तो रास्ता भी प्लेन का है, सड़क है, तारकोल सड़क है, काली सड़क है। थोड़ी सी चढ़ाई अच्छा, थोड़ी सी चढ़ाई मैं बताता हूँ। चढ़ाई दिखा दीजिए। ये देखिए चढ़ाई, यहाँ पे बहुत ज़्यादा चढ़ाई है। आपको लग रहा होगा पर नहीं है। आप देखो, ये देखो ना आप, ये देखो, समझो फीलिंग हमारी। समझते क्यों नहीं आप लोग यार? लगाया था ढंग से भाई नींबू पी दिया क्या दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें दिल लगी जानी पड़ेगी। मोहब्बत की राह में आगे तो देखो, दिल लगी भूल जानी पड़ेगी। ओए शो क्या तारा तिरछी नजर पानी के साथ बुरे हाल हो चुके हैं मेरे और इसके और ये मेरे भाई के। साथियों, हमें कुछ ना पहाड़ी बंदे हैं, लेकिन वो सुन लेकिन ये यहाँ की से हो सकता है कुछ भी। हाँ, हम पहाड़ी बंदे में कुछ नहीं होता है। हम है प्योर पहाड़ी, ठेठ पहाड़ी बंदे। यो I want this घर। ओके सर, डन फॉर यू। कितने में मिलेगा? बस आपके लिए फ्री में। भाई तेरी भी तो दोस्तों, हम ट्रैक से वापस आ चुके हैं अब, और बहुत थक भी चुके हैं। ये देखो बाल कैसे हो चुके हैं मेरे, पहले ऐसे देख खड़े, अब नीचे हो चुके हैं। तो दोस्तों, सारे सभी के सभी दोस्त हमारे थक चुके हैं, सभी के सारे। बहुत बुरी हालत, ये देखो आधे बाल लगा है और भाई कैमरा पूरा कैमरे। तो दोस्तों, सारे थक चुके हैं अब। भाई ये आया था गड़ा स्कूल है ना।
तो करते क्लोज अपना आज का ब्लॉग यहीं पे। कुछ खास तो नहीं था, मिलेंगे आपको फिर से किसी दिन एक अच्छे ट्रैक के साथ। उतना तो हम आपको नहीं बता पाए पर कोशिश करेंगे क्योंकि हमारे पास चार्जिंग खत्म हो चुकी थी फोन की हमारे। ये हमारे यूट्यूब तो हम सस्ते यूट्यूबर है, अभी महंगे होने वाले हैं कल से ब्रेक जब ये ब्लॉग जाएगा यूट्यूब पे। ये दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो आपकी मर्जी, अगर करना तो कर लो, नहीं करना तो कोई बात नहीं। अगर नहीं करना तो कोई सीन नहीं, ऐसे भी सस्ता यूट्यूबर है। सस्ता ही हूँ, अभी सस्ता रहे होंगे 1-2 महीने। ओके गाइस, टाटा, लव यू, बाय बाय। हाँ ब्रो, ये बना कुछ